बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं बनाऊंगी आलू और चिकन के डोनट। उसके लिए मैंने आलू ले लिए थे। आलू लेके मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए। इसको छील के अच्छी तरह से धो लिए। देखिए जी, आलू गल गए हैं। ये देखिए आलू गल गए थे तो मैंने इनको स्टेन कर लिया था। स्टेन करके इसको मैश कर लेना है आपने। अच्छी तरह से मैश करना है इसको, कोई गुठलियाँ ना रह जाए इसमें। ठीक है जी। ये देखिए मैंने मैश करना शुरू कर दिया। इसको मैश करके इसको अच्छी तरह से आपने करते रहना है। मैश गरम गरम को आपने मैश कर लेना है। इसको अच्छी तरह से मैश करके तो आपने दूसरी साइड पे चिकन लेके तो इसको भी आपने बॉईल कर लेना है। बॉईल करके आपने इसमें नमक डालना है थोड़ा सा, और बस पानी डालना है। इतना पानी डालने के पानी इसमें ड्राई हो जाए। ये पानी चिकन बॉईल हो गया था। चिकन बॉईल करके मैंने इसको शेड कर लिया था। चिकन को आपने शेड कर लेना अच्छी तरह से। ये देखिए जी, अच्छी तरह से गल गया चिकन। आपने अच्छी तरह से गला लेना चिकन को। गला के तो इसको मैंने शेड करके प्लेट में डाल लिया। साथ मैंने आलू डाल लिए। ठीक है जी, जितना चिकन है आपने उतने ही आलू ले लेने हैं। अपने अपना देख लेना कितने आलू हैं। ठीक है जी, मैंने अंदाजे से आपको ले लिया और चीज़ें मैंने अच्छी तरह से ये दोनों चीज़ें मिक्स कर ली थी। और बच्चे चिकन शौक से खाते हैं। मैंने चिकन थोड़ा ज़्यादा ही रखा था आलू की निस्बत। ठीक है जी। और जब तक मैं मिक्सिंग कर रही हूँ, मसाले डाल रही हूँ, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते। ये देखें मैंने काली मिर्च डाली है और नमक डाला है और थोड़ी सी मैं ये देखें जी और कुटी लाल मिर्च डालूँगी। बस इसके अलावा कोई मसाले इसमें नहीं आपने डालने, क्योंकि इसके टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा। सारे मसाले डाल के अच्छी तरह से मैंने मिक्स करके इसको एक साइड पे कर लिया था। साइड पे करके तो फिर एक मैंने मुनासिब सा पेड़ा लिया था, गोल इसको बना लिया था। गोल बना के तो मैंने इसको ना डोनट की शक्ल दे दी। ठीक है जी, आपके बच्चे बहुत पसंद करेंगे। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर बच्चों को बना के दें। ये देखिए जी, आपने इस शेक के साथ या वैसे फिंगर के साथ जैसे भी आपको इजी लगता है। मैंने तो इसके साथ किया था, मुझे मुश्किल लगा था, फिर मैंने खुद से ही करके जैसे मुझे इजी लगा मैं वैसे बनाती गई। ठीक है जी, आपने जैसे आपको इजी लगा वैसे डोनट की शक्ल आपने इसको दे देनी है। ये देखिए जी, इस तरह आपने बना लेना और इसको अच्छी सी आपने शेप दे देनी है डोनट की। ठीक है जी। बाद में दूसरी साइड पर मैंने फिर अंडा ले लिया था। अंडा लेके तो ब्रेड क्रम्ब ले लिए थे। ये देखिए माशाल्लाह से एक प्लेट में मैंने बना के रख दिए। ये देखिए आपने थोड़े इसको मोटा मोटा बनाना है, बारीक नहीं बनाना। ये देखिए बना के आपने अंडे में डिप करना है और दूसरे हाथ से ब्रेड क्रम्ब में डिप करना है। ब्रेड क्रम्ब में डिप करके आपने इसको रख देना एक प्लेट में, छोड़ देना। फिर बना के सारे तैयार करके फिर आपने ये देखे मैंने तैयार कर लिए थे। तैयार करके गर्म ऑयल करने के लिए मैंने रख दिया था। और ज़्यादा गर्म ऑयल भी आपने नहीं डालना, थोड़े से गर्म ऑयल में आपने डालना है। ये देखें जी, और हल्की आंच पे इसको आपने करना है, क्योंकि ऊपर से ये ना जो ब्रेड क्रम्ब है ये जल ना जाए। ये देखें, और ये देखें इतनी खूबसूरत इनकी शक्ल आएगी माशाल्लाह से। ये देखें इतने मज़ेदार बने थे, सब ने बहुत पसंद किए थे। आप भी इसी तरह बनाएं और घर में खाएं, घर में बना के बच्चों को चीज़ें दिया करें। ये देखें मैंने बनाए, अभी मैं आपको डिश में प्लेट में डाल के दिखाऊंगी। और मज़ेदार से डोनट बन के तैयार हो गए। ईजी रेसिपी है, कोई मुश्किल नहीं है। लोग कहते हैं डोनट बनाना बहुत मुश्किल है, मुझे भी पहले ये मुश्किल लगता था और अल्हम्दुलिल्लाह अब आसान लगता है। इसी के साथ आगे वीडियो के एंड पे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।